गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इसके पिछले वीडियो में हमने इस वाले एम्पलीफायर का साउंड टेस्टिंग किया था आहूजा के 800 वाट के दो टॉप के साथ, लेकिन टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से मेरा आवाज़ उस वीडियो में क्लियर नहीं आ पाया था। तो यहाँ पे फिर से मैं वीडियो बना रहा हूँ जिसमें आपको इस बार डीजे प्लस का ये जो पीछे दो टॉप देख रहे हैं इसका साउंड टेस्टिंग आपको दिखाऊंगा। साउंड टेस्टिंग के दौरान हेडफोन का यूज करिएगा। तो टेक्निकल डिटेल्स के बारे में आप सभी जानते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे हम छोटा सा एक्सप्लेन करेंगे इस मैटर में। इस एम्पलीफायर का जो आउटपुट है 8 ohms पे देता है 400 वाट, 4 ohms पे देता है 700 वाट पर चैनल और 2 ohms पे देता है 1000 वाट पर चैनल। तो 2 ohms पे इस एम्पलीफायर को आप यूज़ मत कीजिए। इमरजेंसी में आप चला सकते हैं, लेकिन कंपनी जो है 2 ohms पे इस एम्पलीफायर को रिकमेंड नहीं करती है। आप इसे 4 ohms पे चलाइए। आप इसमें 300 वाट से लेकर के 400 वाट के 4 स्टेज मॉनिटर चला सकते हैं। पर चैनल 2 मॉनिटर का यूज कर सकते हैं, या फिर अगर आप इसमें टॉप चलाना चाहते हैं तो 700 वाट से लेकर के 800 वाट के 2 टॉप चला सकते हैं। पर चैनल 1 टॉप चलाइए, बहुत ही अच्छा क्वालिटी आपको मिलेगा। यहाँ पे 900 वाट का भी चला सकते हैं, कंपनी रिकमेंड नहीं करती। लेकिन अगर आपके पास 3 इंच वॉइस फिल वाले 15 इंच के स्पीकर से बनाया हुआ टॉप है तो आप इसमें पर चैनल 2 टॉप चला सकते हैं। 900 वाट तक का भी आप इसमें आराम से टॉप चलिए, बहुत ही अच्छा आउटपुट मिलेगा। तो दोस्तों, टॉप के लिए इसमें जो फीचर्स दिया हुआ है कंपनी ने, हाई पास फिल्टर, बहुत ही अच्छा लगा मुझे, क्योंकि जब आप हाई पास फिल्टर का यूज़ करते हैं ना तो इसमें जो है मिक्सर से जो बेस का फ्रिक्वेंसी आता है वो आपका पूरा माइनस हो जाता है। केवल इसमें मिड और हाई फ्रिक्वेंसी ही आपको मिलता है, जिसकी वजह से आपका टॉप जो है बहुत ही क्लियर साउंड देगा और आपके स्पीकर के कटने का भी चांस खत्म हो जाता है अगर आप इसके हाई पास फिल्टर का यूज करते हैं। तो वीडियो में आप देखेंगे इसके हाई पास फिल्टर को मैं आपको ऑन ऑफ करके दिखाऊंगा। तो हेडफोन का यूज करें ताकि आपको वहाँ पे क्लियर इसका जो साउंड का डिफरेंस होता है हाई पास फिल्टर और नॉर्मल मोड पे, उसके बारे में अच्छा एक्सपीरियंस हो सके। तो पीछे आप मेरा टॉप देख रहे हैं डीजे प्लस का, इसमें हम 2 टॉप यूज करेंगे। तो चलिए इसका साउंड टेस्टिंग देख लेते हैं। तो दोस्तों, ये रहा हमारा सेटअप LXA 2000। पर चैनल हम 1 टॉप का यूज करेंगे। एम्पलीफायर को हम रखेंगे मोनो मोड पे, आप चाहे तो स्टेरियो मोड पे रख सकते हैं। तो यहाँ पे हम डीजे प्लस का ये टॉप चलाएंगे, एक चैनल पे 1 टॉप, दूसरे चैनल पे 1 टॉप। इस प्रकार से हमारा वायरिंग रहेगा। और क्योंकि यहाँ पे पर चैनल जो है 1 टॉप चलेंगे, इसलिए आपको क्लिप सिग्नल तक नहीं जाना है, नहीं तो आपके टॉप को डैमेज भी कर सकता है। चलिए एक बार बैक साइड का सेटिंग दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने दोनों चैनल का जो है हाई पास फिल्टर ऑफ कर दिया है। एम्पलीफायर को मोनो मोड पे रखा है जैसा कि आप देख सकते हैं, और चैनल A को इनपुट किया है। और यहाँ पे पर चैनल हम 1 टॉप का वायरिंग कर रखे हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो में। तो एम्पलीफायर का लो पास फिल्टर को भी मैं आपको ऑन ऑफ करके दिखाऊँगा, वीडियो में आप देखेंगे। और साउंड टेस्टिंग के दौरान हेडफोन का यूज़ ज़रूर करिएगा ताकि आपको जो हाई पास फिल्टर का इफ़ेक्ट है वो अच्छे से समझ में आ जाए। डीजे प्लस का पर चैनल 1 टॉप यहाँ पे यूज़ किया गया है, वायरिंग आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे सेटअप हमारा रेडी हो चुका है। चलिए कोई सॉन्ग प्ले करके देखते हैं।
तो दोस्तों ये देखा आपने इस वाले एम्पलीफायर का साउंड टेस्टिंग, और जैसा कि मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ ब्रिज मोड पे इस एम्पलीफायर का आउटपुट जो है 2000 वाट 84 ओम्स है। तो नेक्स्ट वीडियो हम लेकर के आएंगे जिसमें आपको SWX 2100 का एक डुअल बेस इस एम्पलीफायर के ब्रिज मोड पे टेस्ट करके दिखाएंगे। बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिलेगा, कंपनी भी रिकमेंड करती है, आप ऐसा चला सकते हैं। ये साउंड टेस्टिंग आपको कैसा लगा इसके बारे में बिल्कुल कमेंट करिएगा। हो सके तो अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें कि अगर आप इस एम्पलीफायर के यूज कर रहे हैं तो आप इसमें कितने वाट के स्पीकर सिस्टम के यूज़ करते हैं और इसका रिस्पांस आपको कैसा मिलता है। तो मिलते हैं किसी और अच्छे वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।